ये i20 इलाइट है 2019 मॉडल। खड्डे में जाएंगे तो इसके स्टीयरिंग में साउंड आ रहा था कड़कड़। हमने इसका कॉलम निकाल लिया है। ये रिडक्शन गियर हम इसका चेंज करेंगे। ये हमने कॉलम टोटल डिसमेंटल किया है। ये इसका रिडक्शन गियर है, इसके टीथ में प्रॉब्लम है तो इसको हम रिप्लेस करेंगे और असेंबल करके बिठाएंगे तो स्टीयरिंग का जो साउंड आ रहा था खड्डे में जाने के बाद में वो साउंड जो है वो ख़त्म हो जाएगा। ये हमारा फिटिंग चालू है। कुछ देर में गाड़ी को पूरा असेंबल कर देंगे, उसके बाद में इसका ट्रायल देखेंगे। अब ये मोटर और कॉलम इंस्टॉल कर रहे हैं। ये इंस्टॉलमेंट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। इंस्टॉल करने के बाद में इसको पूरे इसके फिटिंग्स जो है वो जोड़ देंगे, उसके बाद में ट्रायल